तो फ्रेंड्स जो हमारा अगला साउंड है वो है डबल ओ के। अब हम इसके साउंड को देखते हैं। डबल ओ जो है फ्रेंड्स इसे हम कहेंगे, हिंदी में अगर आप प्रोनाउंस करोगे तो ये होता है बड़ा ऊ। हिंदी में अगर आप देखेंगे तो डबल ओ का साउंड होगा बड़ा ऊ। इसे लॉन्ग आपको साउंड करना है ऊ। क्या कहेंगे? ऊ। तो बड़ा ऊ साउंड। और के का साउंड क्या होगा? के का फनी साउंड होगा क। तो ये दोनों मिला के बना क्या? ऊ और क। ऊ और क। लेकिन जब आप इसको मिला देंगे तो आपको मिला के जो साउंड बोलना है वो ऊ क नहीं होगा, ऊक। क्या होगा? ऊक। ऊ क रॉन्ग होगा, ऊक। तो डबल ओ का साउंड होगा ऊ, बड़ा ऊ लॉन्ग ऊ कहना है ऊ, और के का साउंड क, और दोनों मिलाकर क्या होगा? ओ। क्या होगा? ओ। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल हमारा है बी। ये हो गया साउंड आपका उक, और ये साउंड आ क्या आपका? बी का साउंड क्या होगा? ब उक बुक। तो बी का साउंड ब, और डबल ओ के उक, ब उक बुक। अगला है क। सी का साउंड है क उक कुक। अगला है एल। एल का साउंड है ल उक लुक, ल उक लुक। अगला साउंड है टी। टी का साउंड है ट उक टुक, ट उक टुक। अगला है सी आर। सी आर का साउंड होगा क्र। क्या होगा? क्र उक क्रुक। क्या होगा? क्रुक। अगला है ब्र। बी आर का साउंड होगा ब्र, हिंदी में ब्र उक ब्रुक, ब्र उक ब्रुक। अगला साउंड हमारा है लास्ट श। क्या होगा ये? बड़ा श उक शुक, श उक शुक। तो एक बार फिर देख लेते हैं। सेम इसी की तरह ये फॉर्म होगा इसका ब उक बुक, ब उक बुक। बड़ा ऊ साउंड है इसलिए ब उक बुक, क उक कुक, ल उक लुक, ट उक टुक, क्र उक क्रुक, ब्र उक ब्रुक, श उक शुक। तो फ्रेंड्स हमने ये भी समझ लिया है अगला साउंड जो हमारा था उक साउंड। अब कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है टुक एंड बुक। टुक बुक, द बॉय टुक अ बुक, द बॉय टुक अ बुक। सेकेंड एग्जाम्पल है ही सैट बाय द ब्रुक। क्या है ये? ब्रुक। ही सैट बाय द ब्रुक। थर्ड एग्जाम्पल है लुक क्रुक, लुक एंड क्रुक, लुक अ क्रुक, लुक अ क्रुक। लास्ट एग्जाम्पल हमारा है फोर्थ टुक एंड बुक, टुक एंड बुक, टुक अ बुक, टुक अ बुक। तो फ्रेंड्स समझ लिया हमने आज। थोड़ा सा ये डिफ़िकल्ट नहीं था लेकिन थोड़ा अलग था, डिफ़िकल्ट नहीं बोलेंगे। फ्रेंड्स आज हमने क्या पढ़ा? दो साउंड, एक था ओ सी के ऑक और दूसरा साउंड था डबल ओ के उक। तो ये साउंड दोनों आपको क्लियर हो गए होंगे और एग्जाम्पल भी आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। फ्रेंड्स इस वीडियो को सभी लोगों तक जरूर पहुँचाएँ। फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप प्रैक्टिस करते रहिए, सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। और वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू वेरी मच।